कॉल 198। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल टेक मंजिल। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं करने वाला हूं अनबॉक्सिंग और रिव्यू नॉइस की ब्रांड न्यू स्मार्ट वॉच नॉइस फिट एजाइल 2 बस, जो कि Amazon पे लॉन्च होने वाली है काफी एग्रेसिव प्राइस पे। 2000 रुपीज के आसपास का बजट है, जो कि मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि कैसे आप इसको बेस्ट प्राइस पे बाय कर सकते हैं। और अगर इसके कुछ मेजर हाईलाइट्स की बात करूं तो इसमें आपको 1.28 इंचेस का राउंड डायल डिस्प्ले मिल जाता है, 60 से भी ज्यादा स्पोर्ट्स मोड, ब्लूटूथ कॉलिंग, 500 निट्स की ब्राइटनेस। और मैं हर बार की तरह आपको इसका डिटेल रिव्यू दिखाने वाला हूं, चाहे वो इसकी बिल्ड क्वालिटी हो, डिजाइन हो, वॉच यूआई हो, ऐप इंटरफेस हो, या फिर इसके हेल्थ सेंसर्स की एक्यूरेसी क्यों ना, उसको हम एंड में कंपेयर करेंगे एक प्रोफेशनल ऑक्सीमीटर के साथ। तो अगर आपने दोस्तों अभी तक टेक मंजिल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर दीजिए, क्योंकि हम ऐसी लेटेस्ट प्रोडक्ट्स की वीडियो लाते रहते हैं। और जैसा आप देख सकते हैं, नॉइस के काफी सारे प्रोडक्ट्स की वीडियो इसी हफ्ते में मैंने डाली है, और बाकी जितने भी टॉप ब्रांड्स के लेटेस्ट प्रोडक्ट्स हैं उनकी भी वीडियो हमारे चैनल पे सबसे पहले आ जाती है। तो सब्सक्राइब करना तो जरूर बनता है, और हमारी इस मेहनत के लिए जरूर इस वीडियो को लाइक करिए, क्योंकि उससे हमें काफी मोटिवेशन मिलता है। तो अब जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर बॉक्स के कुछ फीचर्स की बात करें तो जैसा आप पीछे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको इसके मेजर हाईलाइट्स दिख जाएंगे, जैसे कि 1.28 इंचेस का TFT डिस्प्ले, ब्लूटूथ कॉलिंग, 24/7 हार्ट रेट मॉनिटर, ब्लड ऑक्सीजन मॉनिटर, म्यूजिक कंट्रोल और मल्टीपल स्पोर्ट्स मोड। और इन सभी को मैं आगे डिटेल में दिखाऊंगा। तो अब जल्दी से इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं क्या क्या इसके बॉक्स के कंटेंट्स। तो जैसा आप देख सकते हैं, टॉप पे वही नॉइस का पेपर वर्क दिख जाता है, जिसको अभी साइड में रख देते हैं। और यहाँ पे आ जाती है हमारी मेन स्मार्ट वॉच, जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफी डिसेंट लग रही है, और इसको आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे। और आगे हमें बॉक्स के अंदर मिल जाती है इसकी एक मैग्नेटिक चार्जिंग केबल, जिसकी बिल्ड क्वालिटी मेरे हिसाब से काफी डिसेंट है, और आप इसको इजीली यूज कर पाएंगे, चार्जिंग में भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और आगे मिल जाती है आपको नॉइस का पेपर वर्क, जैसे कि मैनुअल्स वगैरह, जिसकी अभी आपको कोई जरूरत नहीं, क्योंकि मैं डिटेल में आपको कनेक्टिविटी और सेटअप दिखाने वाला हूँ। तो जैसा आप देख सकते हैं, यहाँ पे आगे हमारी मेन स्मार्ट वॉच, जिसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही ज्यादा ऑसम लग रही है। स्ट्रैप्स की क्वालिटी भी काफी अच्छी है और बहुत ही लाइट वेट स्मार्ट वॉच है। अभी जल्दी से इसका कवर उतारते हैं और देखते हैं कैसा है इसका डिस्प्ले। तो 1.28 इंचेस का TFT डिस्प्ले भी काफी अमेजिंग लग रहा है। कर्व्ड एजेस यहाँ पे आपको मिल जाते हैं, मेटालिक ग्रिप मिल जाती है, दोनों तरफ आपको बटन दिख जाते हैं, जिसका पर्पस मैं आगे वीडियो में बताऊंगा। और बैक साइड में आपको नॉइस की ब्रांडिंग, साथ ही साथ नीचे आपको मैग्नेटिक चार्जिंग पोर्ट और डेडिकेटेड सेंसर्स दिख जाते हैं। और सबसे अच्छी बात ये दोस्तों, स्ट्रैप्स की क्वालिटी तो अच्छी है ही है, और साथ ही साथ आप इसको रिप्लेस भी कर सकते हैं अपने स्टाइल के हिसाब से। और इधर आपको माइक और स्पीकर्स भी मिल जाते हैं, क्योंकि ये ब्लूटूथ कॉलिंग स्मार्ट वॉच है। तो मुझसे तो बिल्कुल भी नहीं रुका जा रहा, जल्दी से इसको बूट करते हैं और देखते हैं कैसे इसको सेटअप करना है। तो जैसा आप देख सकते हैं, मैंने अपनी स्मार्ट वॉच को बूट कर लिया, और अब जल्दी से इसको सेटअप करते हैं इसकी ऐप के साथ। तो सेटअप का प्रोसेस काफी इजी है। आपको अपने फोन में डाउनलोड करनी है नॉइस फिट ट्रैक ऐप। उसके बाद आपको ब्लूटूथ और लोकेशन ऑन करके यहाँ पे ऐड डिवाइस पे क्लिक करना है, और यहाँ पे हमारी स्मार्ट वॉच शो हो जाएगी। जैसा आप इधर देख सकते हैं, नॉइस फिट एजाइल 2 बस दिख गई है। तो इसको जल्दी से पेयर कर लेते हैं, और विद इन सेकंड्स हमारी स्मार्ट वॉच यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगी। तो जैसा आप देख सकते हैं, यहाँ पे पेयर एक्सेप्ट करने की रिक्वेस्ट आ गई, और मैं इसको सिंपली टिक करके एक्सेप्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे हमारी बाइंडिंग सक्सेसफुल हो चुकी है, और अब आप इजीली नॉइस फिट ट्रैक ऐप को यूज कर सकते हैं। और अब दोस्तों जल्दी से वॉच का यूआई दिखा देता हूँ, फिर एंड में देखेंगे ऐप का रिव्यू कैसा था। जैसा आप देख सकते हैं, यहाँ पे आ गई हमारी मेन स्मार्ट वॉच। और डिस्प्ले की क्वालिटी की बात करूं तो 1.28 इंचेस का डिस्प्ले काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे बॉर्डर आपका लगा हुआ है। अगर इसके बेसिक हाइलाइट्स की तो जैसे ही नीचे स्वाइप करते हैं, यहाँ पे मैं आपको ब्राइटनेस दिखा देता हूं, जो कि बिल्कुल मैंने मिनिमम रखी हुई है। और 500 निट्स ब्राइटनेस मिलने की वजह से आउटडोर्स में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अभी मेरा काम इंडोर्स में कम ब्राइटनेस में भी चल जाता है, तो मैं इतनी ही रहने देता हूं। और अब आगे अगर बात करें वॉच यूआई की, तो जैसे हम लेफ्ट स्वाइप करते हैं, यहाँ पे सबसे पहले आपको एक्टिविटी रिकॉर्ड दिख जाता है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्लीप डेटा मिल जाएगा, हार्ट रेट मॉनिटर, SpO2 मॉनिटर, और एंड में आपको वेदर अपडेट दिख जाएगी। और अगर बात करें नीचे स्वाइप करते क्या मिलता है, तो वो मैंने आपको दिखा दिया। यहाँ पे आपको बेसिक शॉर्टकट्स अलॉन्ग विद सेटिंग्स और डेट वगैरह दिख जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे अगर आप ऊपर जाते हैं, तो यहाँ पे आपको मैसेज नोटिफिकेशंस दिख जाएगी, जिससे आप अपनी नोटिफिकेशंस वगैरह को इजीली चेकआउट कर पाएंगे। और राइट स्वाइप करते ही इधर आपको बेसिक मेन्यू दिख जाएगा, जिसके बारे में हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमें दिख जाता है नॉइज हेल्थ का फीचर, जहाँ पे आप बेसिक सेंसर्स का डेटा देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको वर्कआउट मोड्स दिख जाएंगे, जिसमें आपको मल्टीपल स्पोर्ट्स मोड दिख जाते हैं, जो कि सफिशिएंट है एक नॉर्मल इंसान के लिए। और आगे आपको दिख जाएगा स्पोर्ट्स रिकॉर्ड नॉइस बस का फीचर, जहाँ पे आपको बेसिक फीचर्स दिख जाएंगे कॉलिंग के, जैसे कि रीसेंट कॉल नंबर्स को आप कॉल कर सकते हैं। डायल पैड दिख जाएगा, कॉन्टैक्ट सिंक कर सकते हैं आपके थ्रू। और डायल पैड पे जाके मैं जल्दी से आपको इसके स्पीकर्स की भी क्वालिटी दिखा देता हूँ। तो जैसा आपने देखा, ये थी इसकी लाइव स्पीकर्स की क्वालिटी। मुझे इसकी स्पीकर्स की क्वालिटी डिसेंट लगी है, क्योंकि अंडर 2000 में आ रही है स्मार्ट वॉच। और अगर बात करें इसके माइक की क्वालिटी की, तो वो भी मैंने एक्सपीरियंस किया, काफी ज्यादा डिसेंट है। आगे अगर बात करें तो क्या मिल जाता है, यहाँ पे आपको AI वॉइस असिस्टेंट दिख जाता है, जिसका मैंने लाइव डेमो आपको इंट्रो में दिखा दिया था। उसके बाद आपको गेम्स मिल जाएंगी इनबिल्ट, जिससे आप टाइम पास वगैरह कर सकते हैं। म्यूजिक मोड दिख जाएगा, जिससे आप गाने वगैरह चला सकते हैं स्मार्ट वॉच में। मैसेज, वेदर, क्लॉक, फ्लैशलाइट, ऐसे कई सारे बेसिक फीचर्स मिल जाएंगे। और एंड में आ जाती है हमारी सेटिंग्स। तो सेटिंग्स में दोस्तों डायल रिप्लेस, यानी कि वॉच फेसेस को आप चेंज कर सकते हैं अपनी कंडीशन के हिसाब से, जो
जो आपको पसंद आए। और उसके बाद दोस्तों आगे सेटिंग्स में आपको स्क्रीन टाइम आउट मोड मिल जाएगा, जिससे आप टाइम इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं। डीएनडी मोड, रेस टू वे मिल जाता है, साथ ही साथ आप इंटेंसिटी बढ़ा सकते हैं, वाइब्रेशन वगैरह की, और एंड में आपको ब्राइटनेस एडजस्ट करने की भी ऑप्शन मिल जाती है। सिस्टम सेटिंग्स में ऑब्वियसली आपको पावर ऑफ, रीस्टार्ट और रीसेट की ऑप्शन मिल जाती है, और एंड में आपको अबाउट वॉच की ऑप्शन दिख जाएगी। तो मेरे हिसाब से दोस्तों ओवरऑल वॉच का यूआई डिसेंट कहूंगा। ऑल्दो दोस्तों राउंड डायल डिस्प्ले में आपको लिस्ट मेन्यू देखने में थोड़ी बहुत दिक्कत आ सकती है, लेकिन मेरे हिसाब से अंडर 2000 रुपीज में आने वाली स्मार्ट वॉचेस में वन ऑफ द बेस्ट डिस्प्ले और बेस्ट बिल्ड क्वालिटी है। तो दोस्तों अब देख लेते हैं कैसे इसके हेल्थ सेंसर्स की एक्यूरेसी एक प्रोफेशनल ऑक्सीमीटर के साथ कंपेयर करके। तो अगर बात करें हार्ट रेट मॉनिटर की, तो जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे जो रीडिंग है वो +-2 का ही डिफरेंस आपको दिख रहा है, और काफी अमेजिंग एक्यूरेसी है स्मार्ट वॉच की अगर हार्ट रेट मॉनिटर को कंसिडर करें तो। अगर बात करें SpO2 मॉनिटर की, तो यहाँ पे आपको +-1 का डिफरेंस दिख जाएगा, जो कि काफी डिसेंट एरर है। और लेकिन फिर भी दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आपको हमेशा प्रोफेशनल ग्रेड डिवाइसेस का यूज करना चाहिए अपने हेल्थ को मॉनिटर करने के लिए, तो आप इजीली इनको बाय कर सकते हैं। तो अगर बात करें स्टेप्स कैलकुलेटर की, जिसको आप सबसे ज्यादा यूज करने वाले हैं, तो मैंने इसको पहन के अराउंड 100 स्टेप्स चले, तो इसने कैलकुलेट किया 109 स्टेप्स। तो ये थोड़े ज्यादा स्टेप्स आपको दिखाएगा, लेकिन बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है, और अंडर 2000 के हिसाब से डिसेंट कहूंगा मैं। तो फाइनली अब अगर बात करें कंक्लूजन की, तो मेरे हिसाब से दोस्तों इसमें आपको ब्लूटूथ कॉलिंग की भी ऑप्शन मिल जाती है, साथ ही साथ मेटालिक फ्रेम और डिसेंट बिल्ड क्वालिटी मिल जाती है। आप इजीली इसके स्ट्रैप्स को रिप्लेस कर सकते हैं, और सबसे अच्छी बात यह है दोस्तों राउंड डायल लवर्स के लिए काफी अच्छी स्मार्ट वॉच हो सकती है। इसमें आपको AI वॉइस असिस्टेंट, बिल्ट इन गेम्स जैसे सारे फीचर्स मिल जाते हैं। और अगर आप एक स्मार्ट वॉच देख रहे थे जिसमें आपको ब्लूटूथ कॉलिंग भी मिल जाए और राउंड डायल डिस्प्ले में मिल जाए, तो नीचे दिए हुए लिंक पे जाके आप इजीली इसको बाय कर सकते हैं। तो आशा है दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो जरूर इस वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, और नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि कौन सा पार्ट फेवरेट था इस वीडियो का। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अगर आपने टेक मंजिल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो। थैंक यू दोस्तों।